मैंने इसको जस्ट कनेक्ट किया अभी, ये आप देख रहे हैं, कोई चीज़, कोई प्रोग्राम, कोई चीज़ नहीं चाहिए। अब जैसे ही मैंने इसको लगाया तो आप देखेंगे चेक इंजन लाइट इसकी आ गई है। जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने तमाम नए वाले दोस्तों को अपने चैनल फॉल्ट कोड विद हमजा में वेलकम करता हूँ। आज जो गाड़ी मैं आपके साथ एक फॉल्ट शेयर कर रहा हूँ, ये मेरे पास एक पिकअप है, 2003 मॉडल ये गाड़ी है। नहीं सॉरी, ये 5 मॉडल गाड़ी है, 2005 मॉडल ये गाड़ी है। ये आप देख लें 2005 मॉडल ये गाड़ी है। अब इस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम थी, सबसे पहले जो इसमें इशू आ रहा है वो आपको चेक करा देता हूँ। गाड़ी मेरे पास बंद आई है, तो कस्टमर ने ये कह रहा है कि पहले गाड़ी बिल्कुल ओके थी। अब घर में तो मैंने घर में खड़ा किया, उसके बाद मैंने स्टार्ट किया, तो उसके बाद ये स्टार्ट नहीं हुई। तो मेरे पास आई है, तो इसमें दो जो प्रॉब्लम थी वो आ रही थी। इसके दो फ्यूज़ जले हुए थे। एक ये आप देख रहे हैं, ये मैंने अभी नया लगाया हुआ है। ये किस चीज़ का फ्यूज़ है मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये जी हमारा जो फ्यूज़ है, ये हमारा फ्यूज़ है जी इलेक्ट्रिक। ये आप देख रहे हैं स्टार्टर का, ये स्टार्टर का एक फ्यूज़ है, ये वाला 10 एम्पेयर का, ये जला हुआ था। अभी मैंने ये लगाया, उसके बाद भी हमारा प्रॉब्लम क्या आ रहा था कि क्योंकि ये गाड़ी कंप्यूटराइज है, जो भी गाड़ी कंप्यूटराइज हो उसमें चेक इंजन लाइट आती है, तो ये इसमें चेक इंजन लाइट नहीं आ रही थी। ये ओल्ड मॉडल EFI गाड़ी है, यानी कि ये देखें कारपोरेटर है, लेकिन कारपोरेटर में इसका केम सेंसर और करंट सेंसर लगा होता है। इसमें मैंने चेक किया तो ना तो इसमें पल्स आ रहे थे और ना ही करंट आ रही थी। तो पल्स वगैरह के लिए मैंने आपको गाइड किया हुआ है, अगर आपके पास टेस्टर नहीं है तो इस तरह का ये आप ये छोटी लाइट्स ले सकते हैं। तो वो मैंने डायग्नोज किया, लेकिन पल्स वगैरह हमारे नहीं आ रहे थे। एक फ्यूज़ ये वाला ख़राब था, ये ECM का ECM का फ्यूज़ किसी ने क्या किया होता, वायर लगा के लगाया हुआ था, तो वो मैंने चेंज किया। उसके बाद भी कोई कम्युनिकेशन नहीं थी। स्कैनर से मैंने डायग्नोज भी किया। स्कैनर से डायग्नोज करने के बावजूद भी जो है वो हमारी गाड़ी भी डायग्नोज नहीं हो रही थी और ना ही चेक इंजन आ रही थी। फ्यूज़ हमारे सारे ओके थे, वायर्स हमारी सारी ओके थी। अब गाड़ी का मैंने ECM खोला हुआ है, तो ये आप चेक करेंगे जी, जो मेन प्रॉब्लम है जिस वजह से हमारी गाड़ी पे काम नहीं कर रही थी, स्टार्ट नहीं हो रही थी, वो ये वजह, ये आप देखेंगे। तो पहली वजह जो है जिस वजह से हमारा मसला आया वो था, ये आप रस्ट देख लें, ये पानी की वजह से यहाँ पर शॉर्टेज थी। अब पानी की वजह से, शॉर्टेज होने की वजह से फ्यूज़ उड़ा अंदर से और एक बाहर से। फ्यूज़ उड़ा, जिस भाई ने चेक की उसने सोचा कि इसका फ्यूज़ ख़राब है, तो उसने बड़ा फ्यूज़ यहाँ पर वायर के साथ वायरें लगा दिया। फ्यूज़ ना उड़ा, वायरें, क्योंकि वायरें डली हुई थी बड़ी वाली, तो फ्यूज़ नहीं उड़ा। उस वजह से हमारा अंदर का जो ECM है, ये बोर्ड है, ये ख़राब हो गई है। आप देख रहे हैं, ये कोई रिपेयर भी कर लेते हैं लेकिन इधर सामान नहीं मिलता, तो इसलिए ये इसका बोर्ड काफ़ी हद तक जल चुका है, ये आप देख रहे हैं। और अभी मेरे पास इसका जो नया कंप्यूटर है वो पड़ा हुआ है। सबसे पहले जो ये चीज़ है, जो आपने वायरिंग इसकी चेक करनी है, ये वायरिंग आपको कारमैन STD पर इसकी वायरिंग मिल जाएगी। आप इधर देखेंगे तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है जी, जो इंजन इसमें आ रहा है, ये इंजन है इसमें, ये KA24DE, ये इसमें हमारा इंजन आ रहा है। अब इसमें ये जो हमारी डायग्नोज होती है, ये DD, ये आप देख रहे हैं CDGD22, ये D22 में डायग्नोज होती है ये गाड़ी पिकअप बनाने वाली। ये आप देख रहे हैं, ये जैपनीज़ है, तो ये इधर इसका लिखा हुआ मॉडल नंबर, वो इंजन वगैरह। और यहाँ पर अभी मेरे पास दूसरा इसका ECM आ चुका है यूज़ में। अब ये आप चेक करेंगे तो ये इसका नया वाला जो यूज़ में है, ये वाला है, ये 2009 लिखा हुआ है। चलें इसको लगा के मैं आपको चेक कराता हूँ। निसान पिकअप पेट्रोल 2009 मॉडल। और इसका जो लोकेशन है वो किधर है, वो देखें जी, सेंटर ऑफ द डैशबोर्ड, ये नीचे है। ये एक ही ग्रिप है इसका बड़े वाला, ये मैं आपको लिखवा के चेक कराता हूँ। अभी मैंने इसको जस्ट कनेक्ट किया अभी, ये आप देख रहे हैं, कोई चीज़, कोई प्रोग्राम, कोई चीज़ नहीं चाहिए। अब जैसे ही मैंने इसको लगाया तो आप देखेंगे चेक इंजन लाइट इसकी आ गई है। अब इसको स्टार्ट करते हैं जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी हमारी जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। अब इसमें सिंपल सा है, अगर इसका ECM पुराने मॉडल की गाड़ियों में निशान के ख़राब होता है तो जस्ट आपने इसका ECM चेंज करने, कोई प्रोग्राम करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जी, ये हमारा ओल्ड वाला कंप्यूटर है इसका। गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट है फाइनली। अब इस तरह की गाड़ियों की अक्सर वीडियो मैं डालता खुद ही नहीं हूँ, क्योंकि अब ये बहुत का जो है कम गाड़ियाँ होती हैं और बहुत सारे लोग जो है वो नहीं देखते इस तरह की वीडियोस। तो इसलिए सोचा कि ये शायद मेरे पास बहुत दफ़ा गाड़ी आई है, तो ये प्रॉब्लम इसमें आ रहा था, सोचा कि आप दोस्तों के साथ भी शेयर कर दूं। और ये इसका ECM की लोकेशन है, इसके नीचे लगी हुई थी। इसकी वायरिंग डायग्राम कारमैन STD सॉफ्टवेयर, जो फ्री सॉफ्टवेयर है गूगल प्ले स्टोर पर, उधर इसकी निसान पिकअप की मिल जाएगी आपको। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आप इसका ECM बदल दें तो आपको कोई प्रोग्राम की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट ने आउट करना है और नया लगाना है और आपकी गाड़ी स्टार्ट है। तो इस तरीके से आप लगा के चेक कर सकते हैं। अगर आपकी चेक इंजन नहीं आ रही, सारी फ्यूज़ और वायरिंग इसकी ओके है, तो फिर आपने इसका ECM लाजमी तौर पर चेक करना है। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।